Morning, everyone. Good morning. Welcome back to our daily Hindu editorial analysis. You are with Alpa Sharma on India's largest online education platform that is Grade Up. Sahi prep hai to life set hai. How are you guys today? Good morning. Good morning, everyone. So good to see you guys here. All right. Okay, so what is going to be our agenda of the day? Our agenda is going to be today's 4th of August. We are going to take two articles from the 3rd of August. Now, as I had told you yesterday that I'll try to take an Aeon article today, but two articles that I've taken, one is from the Hindu, the other is not from the Aeon, the other is from the Indian Express. And this article is a very, very important one. I'll tell you why is it important. Most of you haven't read that article, I am assuming that. I'm going to give you ample of time to read that article, but this is exactly the kind of passages we see in the examinations. A lot for interpretation. You have to read between the lines. Each line means something else here. So I just could not miss this article. I'm going to give you ample of time in today's class so that you read the article first and then we will discuss that. Because it is a very, very important article, not in terms of GK, not in terms of current affairs, but in terms of interpretation. It has difficult language, it has difficult vocabulary, and it has difficult interpretations. So we'll have a very detailed discussion on this article as well, and that is why no Aeon article has been taken. Which type of editorials we have to read? Only from the Hindu. Okay, so Shambhavi, and for everyone else, those who guys are confused about what articles should we read and what articles should we leave, I'll repeat this again. One, obviously come regularly to my classes. So you'll have an idea of the kind of articles I take. Okay, but nonetheless, if there are articles that talk about politics, one person leaving one party. Just a minute, ye poll aa gaya, ye poll ko answer kar dete hain. So one person leaving one party, joining another party, एक person दूसरे political party को accuse कर रहा है, you can leave those articles. I don't think they're absolutely necessary. Apart from that, you could leave those articles जो international politics पे भी dependent है. But international politics पे भी थोड़ा important हो जाता है. For example, अगर आप China politics देखते हो, Afghanistan, USA, India का politics देखते हो, India Pakistan का politics देखते हो, these are important ones. So जो local political articles है, you can absolutely skip that. Also, if there's an article regularly coming and you know about that thoroughly, you can skip reading that too. Apart from that, all other articles are very, very important. You shouldn't be skipping any of these. All right? I'm आपके साथ special English and critical से prepare कर रहे पहला quiz करा. बस 11 marks, as you know, yesterday is the quiz. Are you talking about that? 15 में से 11 आए? Is that what you're referring to? Okay. All right. So now let's move ahead. Let's see what else are we going to do. So आप मुझे दोगे one quote of the day. Okay, we'll start off with the quote of the day, positive one. You will give me that quote of the day. Then we'll revise three questions from yesterday's vocabulary. So whatever we tried to memorize yesterday, there are going to be three questions in the form of revision through one word substitution question. So ये question solve करेंगे, revise करेंगे कल का vocabulary. We'll take out two articles. That could be both from the Hindu, the Indian Express. Usually, at least one is there from the Hindu. Then the other could be from the Indian Express, Aeon, or Hindu as well. We'll discuss that in detail. We'll take out the vocabulary, phrasal verbs, idioms, and phrases from these articles and try to memorize that. We'll revise them in tomorrow's class. And in the end, aap mujhe jab article finish ho jayega, you will tell me the tone of the author plus aap summary likhoge iska. Okay, now why do we have to write summary? We write summary so that we know exactly that we've understood the gist of the passage, that we've understood the main idea of the passage or not. So we'll write the summary. Today's second article summary is tricky. Let's see how many of you get this correct. But summary ka likhoge? Not in the chat box. You have to write the summary in the comment section that comes under my video after the video ends. So you write down summary of it and you also write down good things about me and about my video and how you like and how you learn from it. Aisa bhi likh diya karo, mere liye appreciation hota hai, ye mera guru dakshina hai. All right? So you have to write down the summary. I've checked everyone's summary yesterday. So agar kisi ko lag raha uska summary nahi check hua, aapka summary visible nahi hai. Jiska abhi just 5 minutes before the class maine sari summary wapas ek baar check kari. I've checked all the summaries yesterday's class. Only one summary needed an alteration. I've spoken to that person.
बाकी सबकी समरी ऑलमोस्ट परफेक्ट है। जो आप टोन बताते हो, टोन कोशिश करो मुझे चैट बॉक्स में बताओ, नॉट इन द कमेंट सेक्शन। इफ देयर्स एनीथिंग एल्स यू वांट टू कम्युनिकेट विद मी, यू कैन सेंड दैट टू मी इन द कमेंट सेक्शन अगेन। अच्छा एक बार चैट देख लेते हैं। ओके अच्छा कोच आ गए इतने सारे, कोच कोच कोच, एक बार रुको। ओके ऑल राइट जस्ट अ मिनट। और बाप रे ये तो बहुत हैवी हो गया हेमंत, ये सुबह पहले इतना हैवी डोज दे दिया आपने। नो आई एम नॉट मेकिंग फन ऑफ यू, बट आई थॉट आप कुछ मुझसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हो, बट ठीक है अच्छा कोट है, यस एब्सोल्युटली, जस्ट दैट ये बहुत हैवी हो गया मेरे लिए डोज, मुझे प्रोसेस करने में 1 मिनट लग गया। चलो कोई बात नहीं, आगे आगे देखते। गुड मॉर्निंग एवरीवन। ओके लेट्स लुक एट दिस। ओके नाउ वी हैड बीन वेटिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम फॉर दिस, वी आर नाउ फाइनली लॉन्चिंग अ रिपीटर्स बैच। रिपीटर्स कोर्स उन लोगों के लिए जो 12th दे चुके हैं और 12th के बाद प्रिपेयर करना चाह रहे हैं क्लैट के लिए, इधर ड्रॉप कर रहे हैं एक साल या कॉलेज के साथ प्रिपेयर कर रहे हैं। दिस बैच इज फॉर देम, यूजली दोस पीपल जिनको हम बोलते हैं वो 1 साल ड्रॉप कर रहे हैं। तो रादर देन कॉलिंग देम ड्रॉपर्स, मैं आई वुड लाइक टू कॉल देम रिपीटर्स। ओके सो वट आर वी गोइंग टू डू हियर, यू ऑब्वियसली हैव ऑल आर फैकल्टी एंड देर आर गोइंग टू बी मल्टीपल थिंग्स डिफरेंट फ्रॉम द रेगुलर 22 बैच दैट वी हैव। दिस इज अ काउंसिलर्स नंबर, प्लीज इनसे बात करो, know about the program and enroll yourself at the earliest, because now that you've decided to drop, this is the best batch you can enroll yourself in. और अगर आप क्लैट 22 टारगेट कर रहे हो, क्लैट 22 के लिए वी हैव अनदर टू बैचेस, एक कंप्लीटली इंग्लिश में होगा, एक बाइलिंगुअल होगा। हाउ बाइलिंगुअल? एग्जैक्टली जैसे हम बात कर रहे हैं, यू कैन चूज वट एवर बैच यू आर कंफर्टेबल विद, कंप्लीटली इंग्लिश और बाइलिंगुअल, और उस अकॉर्डिंग आप एनरोल कर सकते हो अपने आप को इस बैच में। 10 months का कोर्स होगा, कॉम्प्रिहेंसिव, वेरी वेरी रैपिड कोर्स, विल डू अ लॉट ऑफ टेस्ट, क्लासेस, क्विजेस, बहुत कुछ होगा इसके अंदर। तो अगर आप 22 टारगेट कर रहे हो व्हेन यू आर इन 12th, दिस बैच इज स्पेसिफिकली फॉर यू। अगेन दिस इज द नंबर ऑफ आवर काउंसलर्स, यू कुड स्पीक टू देम इफ यू वांट टू नो मोर अबाउट दिस कोर्स। ऑल राइट तो अब कोड देखते हैं। ओके अभी मैम स्टार्ट किया है बैच में पढ़ना, तो पहले ही किया पर जल्दी ही कंप्लीट कर लेंगे। एब्सोल्युटली यस, एब्सोल्युटली। ओके ऑल राइट तो अब कोट कौन बताएगा, हु विल टेल मी द कोट ऑफ द डे? स्वेट मोर गेट मोर, यस वैदिक एब्सोल्युटली, द मोर यू वर्क हार्ड द मोर रिजल्ट, पॉजिटिव रिजल्ट यू गोइंग टू गेट इन सम वे और द अदर, रिमेंबर दैट। आपको लग रहा है मैंने लास्ट ईयर इतनी मेहनत करी मेरा क्लैट में नहीं हुआ, बट आर यू अ बेटर नॉलेजेबल पर्सन राइट नाउ, डू यू नो मोर देन योर पीयर्स टू? यस, सो सम वे और द अदर दिस हार्ड वर्क विल सर्टेनली पे ऑफ, ऑलवेज रिमेंबर दैट। ओके ऑल राइट So, before I move ahead, every man is the architect of his own future, and only you are the architect of your own future. Right now, after you've grown up and you've passed out of the school or you're in your 12th, you are the architect of your own future. You will design your future. How you see yourself in the future, dream about that, make a plan, and after you've made a plan, work towards it. You certainly will be able to achieve that. Very, very good quote. Very good quote. All right. So, absolutely, this is our quote of the day. Chalo, ab revision karte hain. Yesterday's class, tell me one word for something that is not in harmony or keeping with the surrounding. Not in harmony with the environment, not in harmony with the surrounding, with in or other aspects of something. Is it incongruous, concord, averse, or belated? What is our answer? Yep. So, बताइए व्हाट इज द आंसर हियर। एब्सोल्युटली द आंसर इज ए, सर्टेनली ए, इनकॉन्ग्रुअस। देखो इसका एंटोनिम क्या है, व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ दिस वर्ड, आई हैव टॉट यू दिस। इसका एंटोनिम क्या है ऑप्शंस में से, यू ब्रेक द वर्ड, कॉन्ग्रुअस इज हार्मनी, इनकॉन्ग्रुअस इज नो हार्मनी, नेगेटिव। ओके सो यस कॉनकॉर्ड इज द एंटोनिम टू इट। कॉनकॉर्ड का मतलब हार्मनी और अग्रीमेंट होता है, तो ये बिकम दिस बिकम्स एंटोनिम टू इट। ओके सो कॉनकॉर्ड इज अग्रीमेंट और हार्मनी। एवर्स मीन्स अपोजिंग समथिंग, यू डोंट लाइक समथिंग, दैट मीन्स यूर एवर्स टू इट। रिलेटेड इज इजी,
आप लेट हो गए कोई चीज करने में, इट इज बिलेटेड, करेक्ट, कॉनकॉर्ड, करेक्ट, कॉन्ग्रुएंट भी बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हो कॉन्ग्रुएंट अंशु, यस। ओके द नेक्स्ट वन, स्टबनली और विलफुली डिसोबीडियंट टू एन अथॉरिटी, तो इज इट कॉन्टमेशियस, एम्बिट, एफर्मेटिव और एंग्विश, व्हाट कुड बी द आंसर? एवर्स, ऑपोजिट टू समथिंग, यस। अर्पिता, यस यू कैन से दैट एज वेल। तो स्टबनली और विलफुली डिसोबीडियंट टू अथॉरिटी, इज इट कॉन्टमेशियस, इज इट एम्बिट, इज इट अफर्मेटिव और इज इट एंग्विश? एंग्विश, यस। वैदिक, इसका आंसर क्या होगा? एब्सोल्युटली ए, नहीं डी नहीं होगा। डी आप अपोज नहीं करो, डी मीन्स एंग्विश, मीन्स डिस्कम्फर्ट और पेन दैट यू हैव, ये होता है एंग्विश। ओके ऑल राइट, आंसर इसका है कॉन्टमेशियस। कॉन्टमेशियस जब आप डेलिबरेटली किसी अथॉरिटी के अपोज कुछ करते हो। चिल्ड्रन आर कॉन्टमेशियस, वो नहीं मानते हैं आपकी पेरेंट्स की बात, वो अपोजिट करते हैं जो उनको करना होता है। यहाँ नहीं क्लाइम करना, उनको वही क्लाइम करना है, सो दैट इज कॉन्टमेशियस। ओके, एंग्विश इज पेन एंड डिस्कम्फर्ट, एंग्विश विल नॉट बी दी आंसर। एम्बिट इज द स्कोप ऑफ समथिंग, द एरिया ऑफ समथिंग, द बाउंड्री ऑफ समथिंग। स्कोप इज एग्जैक्टली द सिनोनिमस वर्ड। ओके, अफर्मेटिव टू गिव यस फॉर समथिंग, टू से यस फॉर समथिंग, टू गिव योर अग्रीमेंट फॉर समथिंग, दैट आंसर इज एन अफर्मेटिव आंसर। ऑल राइट, यस एंग्विश इज पेन, करेक्ट। ओके नेक्स्ट वर्ड, द हिंड्रेंस और ऑब्स्ट्रक्शन इन डूइंग समथिंग, इज इट इंपेडिमेंट, रिटरेट, Fastest or Chronicles? All the words that are there in the options have been done in the last class, yesterday's class. So, what is going to be the answer? Is it just a minute? Sorry. Yep. Is it impediment, reiterate, fastest or chronicles? Affirmative is supporting, encouraging. Yes, Vedic, absolutely correct. Supreme Court said not giving a reservation to OBC was contumacious. Correct, Akansha. You remember the sentence. The answer is impediment. Certainly impediment. The impediment is anything that obstructs something or causes a hindrance is impediment. Reiterate is to repeat. Fascist is a dictatorial government who doesn't care about the people. Not populist, but fascist. क्रॉनिकल्स सीरीज में जब आप कोई चीज को ऑर्डर में जब रिकॉर्ड करते हो, दैट इज द क्रॉनिकल्स। आई होप यू गेट द वर्ड, रिटरेट इज रिपीट। हरिओम, एब्सोल्युटली करेक्ट। ऑलराइट, नाउ लेट्स लुक एट द वोकैबुलरी फ्रॉम टुडेज एडिटोरियल। वी हैव प्लेंटी ऑफ वर्ड्स, वी हैव प्लेंटी ऑफ न्यू वर्ड्स, प्लेंटी ऑफ ओल्ड वर्ड्स टू। लेट्स ट्राई टू सी हाउ मेनी ऑफ दीज डू यू ऑलरेडी नो। ओके, सो द फर्स्ट इज कस्प। कस्प होता है बिल्कुल बॉर्डर पे, जब ट्रांजिशन होता है एक पार्ट से दूसरे पार्ट में, जो बिल्कुल बॉर्डर है, ट्रांजिशन का बॉर्डर है, एंड बॉर्डर इज द कस्प। ओके, तो दोज ऑन द कस्प ऑफ अडल्टहुड, इसका मतलब चाइल्ड से जब वो अडल्ट बन रहा है, तो ये जो बीच की लाइन है, दैट इज द कस्प। एट द एज ऑफ इट, एट द बॉर्डर ऑफ इट इज कस्प। किसी भी चीज के ट्रांजिशन के बीच में जब आप हो, आप उसके कस्प में हो। नेक्स्ट वर्ड इज डिसकंसर्टिंग। डिसकंसर्टिंग इज डिस्टर्ब फीलिंग जब आपको होती है, आप बहुत अनसेटल्ड फील कर रहे हो, आप हैप्पी नहीं फील कर रहे हो, आप एंशियस फील कर रहे हो। हमारे पेरेंट्स बोलते हैं, मम्मा बोलती है, मेरा जी ऊपर नीचे हो रहा है। ऊपर नीचे हो रहा है इज वॉट? इट डजेंट मीन एनीथिंग, इट मीन शी इज एंशियस, शी इज फीलिंग डिसकंसर्टिंग, सिंपल एज दैट। ओके, सो द स्टेट आई लिव इन इज अ वेरी कॉमनली यूज फ्रेज। सो देर इज नथिंग ऊपर नीचे हैपनिंग, इट्स जस्ट डिसकंसर्टिंग। ओके नेक्स्ट वन, ब्रिम आप बोल सकते हो, प्रज्वल, यस यू कैन कॉल इट अ ब्रिम एज वेल। ओके द नेक्स्ट वन, हावर। व्हाट इज हावर? हावर होता है जैसे हवा में ऊपर घूमते रहना धीरे धीरे। इफ यू सीन द व्हाट डू यू कॉल इट, ड्रोन्स। सो इफ यू सीन द ड्रोन्स, इट कीप्स हावरिंग ओवर योर हेड। ओके, सो हावरिंग इज एयर में एक ही प्लेस में आप रोटेट कर रहे हो, आप वहीं पे स्टैंड करके यू आर ऑब्जर्विंग समथिंग, दैट इज हावर। आर्मी हेलीकॉप्टर्स हावर्ड ओवरहेड, आपके ऊपर दे वर हावरिंग। ओके, अपटिक। अपटिक वी हैव डन दिस वर्ड बिफोर मल्टीपल टाइम्स। अपटिक इज अ स्मॉल इंक्रीमेंट इन समथिंग, सो एन अपटिक इन द सैलरी, स्मॉल इंक्रीमेंट इन द सैलरी। एन अपटिक इन फॉरेन टूरिज्म, स्मॉल इंक्रीमेंट इन फॉरेन टूरिज्म। ओके,
Slight upward trend is also an uptick. Okay. Kite, yes, आप काइट के लिए नासिमा यूज कर सकते हो. काइट हॉवर्स अबव योर हेड. इफ इट्स नॉट फ्लाइंग, इट्स जस्ट एट स्टेग्नेंट पोजिशन इन द एयर. ओके, नेक्स्ट वर्ड सीज. सीज देखो बहुत कॉमनली यूज वर्ड है जब आप आर्मीज को डिस्कस करते हैं. अगर एक आर्मी एक एरिया को सराउंड कर लेती है अटैक करने के लिए या उसको एम्प्टी करवाने के लिए, और ना कोई अंदर आ सकता ना कोई बाहर जा सकता है, दैट इज सीज. ओके, सो वर्डन हैड विथस्टूड अ सीज ऑफ 10 वीक्स. 10 वीक्स तक वो सराउंडेड था विथ आर्मी एंड ही कुड नॉट गो आउट, थिंग्स कैन नॉट कम इन, दैट्स अ सीज. यूजुअली आप जब टेररिस्ट को कैच करते हैं अटैक करते हैं, इट्स यूजुअली अ काइंड ऑफ अ सीज. यू आर सराउंडिंग देम विथ आर्म्ड फोर्सेस. ऑल राइट, यस विष्णु, इट्स करेक्ट. इन हैरी पॉटर आई हैव हर्ड, यस एग्जैक्टली, हाउवर फॉर अ मोमेंट, करेक्ट. Workers get uptick in their wages. Very good sentence. All right. I hope I have explained, Pitambar. I hope I have explained siege to you. I hope you get this as well. Okay. Hydrogen balloon भी बोल सकते हो आप hover के लिए. Okay. Concomitant. Concomitant is naturally जो चीजें साथ आती हैं. Okay. Clouds है concomitant rainfall की. She loved travel with all its concomitant worries. मतलब जो worries इस travel के साथ आती हैं. Usually they come together. वो चीज कॉन्कॉमिटेंट है, तो उसको ट्रैवल पसंद था और उसके साथ आने वाली वरीज भी, शी यूज टू लव फेसिंग देम. सो कॉन्कॉमिटेंट इज समथिंग दैट कम्स टुगेदर यूजुअली अकॉम्पनीड विद ईच अदर, इज कॉन्कॉमिटेंट. आई होप यू गेट ऑल द वर्ड्स. टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ इट सो दैट यू कैन रिवाइज इट लेटर ऑन. एग्जैक्टली वैदिक, यस. मिलिट्री सीज्ड एरियाज ऑफ श्रीनगर, गुड सेंटेंस. लेट्स लुक एट द नेक्स्ट स्लाइड. कर्टल. कर्टल इज रेस्ट्रिक्शन लगा देना. जो आप कोई काम नहीं कर पाओ, कोई चीज अचीव नहीं कर पाओ, उसको अचीव ना करने के लिए एनीथिंग दैट कॉजेज अ हिंड्रेंस और रेस्ट्रिक्शन इज कर्टेलिंग समथिंग. सिविल लिबर्टीज वर फर्दर कर्टेल. कर्टेल मीन्स दे वर स्टॉप, दे वर रेस्ट्रिक्टेड. ओके, दे वर पॉसिबली रिड्यूस्ड इन द क्वांटिटी और क्वालिटी इज कर्टल. नेक्स्ट वर्ड इज फ्लैग वेविंग. फ्लैग वेविंग इज ओके, मोर्चा जैसे आप स्टार्ट करते हैं. The expression of patriotism in a populist and emotional way. What is a populist? Who is a populist? We have discussed this word previously. Who will answer this? Who is a populist? कौन बताएगा? Populist कौन है? जल्दी से बताओ. I am waiting for your answer. Populist. Anyone? Yes, Prajwal. Very good sentence. Populist, nobody? किसी को नहीं पता पॉपुलिस्ट? ओह, यू डोंट रिमेम्बर इट? नो नो आराध्या, बट गुड गेस. पॉपुलिस्ट होता है एक ऐसा पॉलिटिकल लीडर जो लोगों के ओपिनियंस को वॉइस करता है. दैट काइंड ऑफ अ पॉलिटिकल लीडर इज अ पॉपुलिस्ट लीडर. वी हैव डन दिस वर्ड बिफोर, यू शुड हैव रिमेम्बर्ड इट. आप ये भी याद कर लोगे, इट इज इनफ. ओके, पॉपुलिस्ट काइंड ऑफ बिहेवियर हरिओम वो होता है जब आप लोगों के वॉइस को, ओपिनियन को आगे लेके जाते हैं, आप लोगों के रिप्रेजेंटेटिव बन के आगे जाते हैं, आप पॉपुलिस्ट हैं. ओके, आई होप आपको समझ में आ गया. गाइस, आई रिपीट दिस, इवन इफ यू मेमोराइज दीज वर्ड्स इट्स इनफ, बट रिमेम्बर आपको रेपिटेशन करना जरूरी है, आपको रिवाइज करना जरूरी है, अदरवाइज यू विल फॉरगेट देम. दीज आर इंपॉर्टेंट वर्ड्स, वी नीड टू नो द मीनिंग ऑफ दीज. सो द एक्सप्रेशन ऑफ पेट्रियोटिज्म, जब आप फ्लैग वेविंग हो गया, किसी तरीके से आप लोगों की ओपिनियन को वॉइस कर रहे हैं और पेट्रियोटिज्म दिखा रहे हैं. ओके, ऑल राइट, नाउ लेट्स मूव अहेड. यूटोपिया. यूटोपिया एक ऐसा वर्ल्ड है जो आप इमेजिन करते हैं, जो बिल्कुल परफेक्ट है, जहां कोई सफरिंग नहीं है, जहां कोई पेन नहीं है. हम एक यूटोपियन इंडिया की पिक्चर अपने दिमाग में रखते हैं, वेयर देर इज नो सफरिंग, देर आर नो रिच पुअर, एवरी वन इज इक्वल, एवरी वन इज हैप्पी. ऐसा सिचुएशन जहाँ कोई सफरिंग नहीं है, सब हैप्पी होते हैं, एक परफेक्ट प्लेस की इमेजिनेशन को हम यूटोपिया बोलते हैं. मिसप्लेस्ड फेथ इन पॉलिटिकल यूटोपियाज हैज लेड टू रूइन. रूइन क्यों हुआ? क्योंकि हमने पॉलिटिकल यूटोपिया इमेजिन कर लिया कि कोई भी करप्ट नहीं है, सब बिल्कुल परफेक्ट है. दैट इज अ यूटोपिया. All right. Next word is
Dystopia, obviously, utopia का opposite हो गया dystopia. So dystopia is a place where there's a lot of suffering. तो हम बोल सकते हैं अभी जो countries हैं dystopian countries हैं and every country is aiming for being a utopian country. तो dystopia एक ऐसा state और society जहाँ सिर्फ injustice है लोगों के साथ, सिर्फ suffering है लोगों के साथ. That is dystopia. The dystopian future of a society bereft of reason. कोई reason नहीं है जो लोगों के पास कुछ करने का. It is a dystopian society. Oh Lord, guys, there's a power cut. Give me 1 minute. Let me do something. Okay, give me 1 minute. Okay, I think it looks better. बहुत makeshift situation में class ले रही हूँ. अच्छा, कोई issue नहीं है ना. Everything looks fine. Class continue करते हैं. Power आ जाएगा तो ठीक है. और अगर inverter की battery finish हो गई तो class बंद कर देंगे. ठीक है. All right. Okay, let's move ahead. North Korea आप बोल सकते हो. Exactly. You can call it North Korea. Okay, next word is nondescript. Nondescript is, just a minute. इस थोड़ा adjust कर. There you go. Okay. Nondescript is जिसका कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, जिसके कोई प्रोमिनेंट फीचर्स नहीं है जो आप डिस्क्राइब कर सको, जिसके कोई प्रोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है. That is called nondescript. All right. Okay. Next one is stoke. Stoke is to incite. हम जब सेडिशन करते हैं तो हमने स्टोक बहुत बार डिस्कस किया है. जब आप इंसाइट करते हैं, इग्नाइट करते हैं, एनकरेज करते हैं लोगों को कुछ करने के लिए, यू स्टोकिंग देम. हिज कंपोजर हैड द इफेक्ट ऑफ स्टोकिंग हर एंगर. इट एनकरेज हर एंगर. इट इंसाइटेड एंगर इन हर. दैट इज स्टोकिंग और इंसाइटिंग. आई होप यू गेट दीज वर्ड्स. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट वन, फॉर साइन. फॉर साइन, देखो बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनकी क्वालिटीज के लिए हम कुछ वर्ड्स यूज करते हैं. जैसे काउ या कैटल की क्वालिटी के लिए हम बोवाइन. ओके, बेयर की क्वालिटी के लिए हम अर्साइन. तो वैसे ही पिग की क्वालिटी के लिए हम पोर्साइन यूज करते हैं. ओके, तो कोई भी क्वालिटी जो एक पिक को रिजेंबल करती है, दैट इज पोर्साइन. हिज फ्लश्ड पोर्साइन फीचर्स. सेंटेंस का मतलब ही लुक लाइक अ पिक. बैड सेंटेंस बट ठीक है, गूगल से लिया सेंटेंस यूज कर लो. ओके, ऑल राइट. नेक्स्ट वन, कॉन्डोमिनियम. कॉन्डोमिनियम एक अपार्टमेंट होता है, बिल्डिंग जिसमें बहुत सारे लेवल्स होते हैं, बहुत सारे फ्लोर्स होते हैं, बहुत सारे घर होते हैं. दैट्स अ कॉन्डोमिनियम. इट्स अ कॉम्प्लेक्स, एन अपार्टमेंट, अ बिल्डिंग. देन अंगुलेट. अंगुलेट इज अ वर्ड यूज फॉर दोज एनिमल्स जिनके हूफ्स होते हैं. हूफ का मतलब क्या हुआ? जैसे आपने हॉर्स का जो टो है वो देखा, उसमें फिंगर्स नहीं होती, टोज नहीं होती हैं. उसमें एक वुडन जैसा ये नेल, बहुत स्ट्रॉन्ग एक हार्ड सब्सटेंस होता है. जैसे काउ का आपने देखा होगा, दे डोंट हैव टोज. तो जिनके हूफ्स होते हैं उनके लिए हम अंगुलेट वर्ड यूज करते हैं. जैसे कैटल है, पिग है, जिराफ, कैमल, शीप, इन सबके टोज नहीं होंगे. दे हैव हार्ड हूफ ऑफ देयर लेग्स, बिलो देयर लेग्स. दीज एनिमल्स आर कॉल्ड अनक्यूलेट. द नेक्स्ट वर्ड इज प्लेटोनिक. प्लेटोनिक इज अ वेरी इंटरेस्टिंग वर्ड एक्चुअली. ओके, तो प्लेटोनिक क्या हो गया? इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, बट ठीक है. द शो मस्ट गो ऑन. क्लास होनी चाहिए जब तक बैटरी सर्वाइव करती है. क्लास करते हैं, देखते हैं कब तक होती है. ओके, द नेक्स्ट वर्ड इज प्लेटोनिक. नाउ प्लेटोनिक इज अ काइंड ऑफ अफेक्शन. तो आप किसी के लिए फील करते हो बट वो सेक्सुअल अफेक्शन नहीं होता. दैट काइंड ऑफ एन अफेक्शन एंड लव इज प्लेटोनिक. माई, आई हैव प्लेटोनिक लव फॉर माई फ्रेंड्स, आई हैव प्लेटोनिक लव फॉर माई पेरेंट्स. वैसा जो अफेक्शन है विच इज नॉन सेक्सुअल, बट यू हैव अट्रैक्शन एंड यू लाइक देम अलॉट, यू लव देम अलॉट. दैट काइंड ऑफ अफेक्शन इज प्लेटोनिक. देयर रिलेशनशिप इज प्योरली प्लेटोनिक. ओके, द नेक्स्ट वन इज पॉटली. पॉटली इज फैट. बिग बेली, फैट इज पॉटली. देखो हम बार बार एनिमल्स की बात कर रहे हैं तो बहुत इजी आर्टिकल हो सकता है, बट आई एम टेलिंग यू द सेकंड आर्टिकल इज वेरी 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 ट्रिकी एंड इंपॉर्टेंट. ध्यान से पढ़ेंगे वो आर्टिकल. ओके, सो क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस. ओके, नाउ इफ यू टेकन अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस, आई विल स्टार्ट एक्सप्लेनिंग द सेकंड आर्ट द फर्स्ट आर्टिकल टू यू. प्लीज डू नॉट टारगेट एनी मैसेज टू मी, बिकॉज ऑफकोर्स आई विल नॉट बी एबल टू लुक इन टू योर चैट बॉक्सेस. Understand the first article, easy है first article, जल्दी से करते हैं, second detail में discuss करेंगे. All right, so here we go.
So we have the cusp. The cusp, we are at the border. Border of what? The border from transitioning from the current state to third wave, maybe. ऐसा लग रहा है हम कस्प पे हैं अभी. थर्ड वेव जल्दी ही आने वाली है, बिकॉज ग्रेजुअली द नंबर ऑफ केसेस दैट वी आर सी इन द कंट्री, स्पेसिफिकली केरला, केरला में जो हम केसेस देख रहे हैं, वो एक सेकेंड वेव का रेपिटेशन हो सकता है, वो थर्ड वेव हो सकती है. तो गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, और एक्चुअली क्या ये हो सकता है? कैन द थर्ड वेव अराइव? दिस आर्टिकल एनालाइजेस दैट फैक्ट. सो लेट्स क्विकली रीड दैट, बिकॉज आर्टिकल्स ऑन कोविड आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो India must press ahead with vaccination to avoid repeat of troubles of the second wave. Second wave क्यों हुआ? Because most of the population was not, most क्या 99% of the population उस time तक vaccinated नहीं थी. So the second wave happened. If we don't want this to repeat, we need to accelerate the pace of vaccination. हर हफ्ते एक आर्टिकल आता है, वैक्सीनेशन लगवाओ लगवाओ लगवाओ, वैक्सीनेशन का नंबर लो है. So this is an urge to the government to increase the number of vaccinations. Okay. Yes, very good, Vedic. Okay. ऑगस्ट हैज बिगन ऑन अ डिसकंसर्टिंग नोट. 4 दिन हुए हैं ऑगस्ट स्टार्ट हुए, लेकिन नोट हमारा डिसकंसर्टिंग है इन इंडियाज कोरोना वायरस स्टोरी. आज भी आप देखोगे केरला पे फिर एक न्यूज़पेपर आर्टिकल आया है, टुडेज न्यूज़पेपर इन द हिंदू, कि कैसे केसेस और बढ़ गए हैं. सो ये यस्टरडेज आर्टिकल, टुडे अगेन द नंबर ऑफ केसेस हैव इंक्रीज्ड. द 7 डे वीकली एवरेज ऑफ केसेस हॉवर्स अराउंड द साइकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट 40,000 मार्क, एंड देर इज एन अपटेक इन डेली न्यू केसेस. इसका मतलब डेली न्यू केसेस रोज बढ़ रहे हैं. एवरी सिंगल डे द नंबर ऑफ केसेस, जस्ट अ मिनट, आर इंक्रीजिंग. ओके नाउ, ओह लॉर्ड, यस. ओके, अ मेजर कंसर्न हैज दैट हैज अज्यूम नेशनल प्रोपोर्शंस इन द ट्रैजेक्टरी ऑफ इज द केस आर द केसेस इन केरला. जब सेकेंड ईयर स्टार्ट हुआ था, एट द बिगिनिंग सबसे पहले केरला में केसेस आना स्टार्ट हुए थे, बट वो बहुत जल्दी उन्होंने कंट्रोल कर लिया उस चीज को, इट डिड नॉट स्प्रेड. बट महाराष्ट्र से कंट्रोल नहीं हुआ, दिल्ली से कंट्रोल नहीं हुआ, राजस्थान से कंट्रोल नहीं हुआ, मल्टीपल प्लेसेस कुड नॉट कंट्रोल द केसेस, एंड इट बूम्ड इनटू अ सेकंड वेव. अगेन वी कैन सी अ सिमिलर पैटर्न. केरला हैज द मैक्सिमम नंबर ऑफ केसेस वी सी राइट नाउ, विद नियरली 20,000 फ्रेश केसेस बीइंग एडेड एवरी सिंगल डे. इट इज अ कंसर्न दैट इफ अ स्टेट विद एन एडमायरेबल ट्रैक रिकॉर्ड ड्यूरिंग द अर्लियर वेव इज अंडर सीज नाउ. ऐसा लग रहा है कि जो स्टेट केरला जिसका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा था ड्यूरिंग सेकेंड वेव, इट इज अंडर सीज. लोगों का बाहर जाना रोकना पड़ेगा, लोगों का अंदर आना रोकना पड़ेगा, मूवमेंट रोकना पड़ेगा, बिकॉज दे कुड बी लूमिंग थर्ड वेव. देन मेनी अदर स्टेट्स कुड बी पर्टिकुलरली वल्नरेबल अगेंस्ट न्यू वेरियंट ऑफ द स्टार्ट ऑफ अ थर्ड वेव. न्यू वेरियंट आता जा रहा है, वायरस इज गेटिंग स्ट्रॉन्गर, एंड लाइकली इट्स वेरी लाइकली दैट इफ this is not controlled, a third wave is very very near. In Kerala, the rise in cases is concomitant with the rise in testing. देखो, ये logical है. Testing रोज बढ़ रही है. पहले क्या था? Last week 130,000 a day testing हो रही थी. 25th of July last week. But last Monday 162,000 testing हो रही. जितनी ज़्यादा testing हो रही, उतने ज़्यादा positive cases भी आ रहे. It's a direct relationship. Of course, testing नहीं होगी तो आपको positive cases नहीं पता लगेगा. Example उत्तर प्रदेश. Indicating that the infection may be rapidly spreading. Infection is spreading. Nearly 11 states are now showing a weekly increase in the cases. Kerala is not the only point of concern. So Kerala mein high cases aa rahe hain, but it's not the only point of concern, because every day trajectory beta hum jab banate hain graph, to usme aap jo trajectory upar increment banate hain, that is the trajectory. Wo kahan tak reach kiya, that is the trajectory. Okay, all right. अपार्ट फ्रॉम केरला, देर आर मल्टीपल अदर स्टेट्स ऑल्सो दैट आर सफरिंग राइट नाउ, जिनमें केसेस बहुत ज्यादा आ रहे हैं. द नेशनल सिचुएशन हैज प्रॉम्प्टेड द हेल्थ सेक्रेटरी राइट टू द स्टेट्स दैट ऑल डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टिंग अ पॉजिटिविटी रेट मोर देन 10% ऑट टू कंसिडर स्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्शंस. सो नेशनल जो हेल्थ सेक्रेटरी, उन्होंने लिखा है कि कोई भी स्टेट, कोई भी डिस्ट्रिक्ट जहां 10% से ज्यादा पॉजिटिविटी रेट है, आप स्ट्रिक्ट हो जाओ वहां, आप वहां कंट्रोल करना स्टार्ट करो, क्योंकि फिर ये थर्ड वेव का सिचुएशन आ सकता है. अपार्ट फ्रॉम केरला, दीज आर द स्टेट्स. नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में बहुत स्प्रेड हो रहा है, लाइक मिजोरम, मेघालय, असम, वेरी वेरी रैम्पेंट कोविड इज देयर. सो ये वो स्टेट्स हैं जहां अभी कोविड केसेस बढ़ रहे हैं. ऑल राइट, गिव मी 1 मिनट. सो माई हार्डवर्क पेड ऑफ, पावर इज बैक. ओ माई आईज. चलो लेट्स स्टार्ट, गिव मी 1 मिनट.
So the Indian Council of Medical Research has also expressed concern that 46 districts are showing more than 10%. अब देखो हेल्थ सेक्रेटरी ने क्या कहा, 10% से ज्यादा जहां केसेस आएंगे उनको कंट्रोल करना जरूरी है. एंड वी हैव मोर देन 46 डिस्ट्रिक्ट्स जहां 10% से ज्यादा पॉजिटिविटी रेट है. वी नीड टू बी वेरी वेरी अवेयर अबाउट दिस. 53 डिस्ट्रिक्ट्स आर शोइंग 5 to 10% रेट ऑफ पॉजिटिविटी. द आईसीएमआर फ्लैग वेविंग कम्स इन द कॉन्टेक्स्ट. फ्लैग वेविंग इज ओके, वार्निंग वार्निंग आ रही है, प्लीज बी केयरफुल. कम्स इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द एजेंसीज फोर्थ नेशनल सीरोलॉजी सर्वे फाइंडिंग दैट नियरली 40 करोड़. इन सीरोलॉजी सर्वे हुआ था लास्ट, हम बहुत खुश हो गए थे कि बहुत सारे लोगों में हमारे एंटीबॉडीज आ गई है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनमें एंटीबॉडीज नहीं आई है. 40 करोड़ लोगों में अभी भी, इंडियंस में अभी भी एंटीबॉडीज नहीं आई. जिनमें एंटीबॉडीज नहीं आई है उनका फाइट करना कोविड के साथ, दे आर द मोस्ट वल्नरेबल वंस. एंड On this own, the rise in the infections would have been less of a concern had a substantial number of Indians, particularly those over 45. अब देखो, जो 45 से ऊपर है सबसे ज्यादा vulnerable वो लोग हो जाते हैं. And if they are not vaccinated, especially senior citizens, if they are not vaccinated, they actually are the most vulnerable one, और वो सबसे ज्यादा risk में है, high risk में है. If they do not have an antibody, either by contacting COVID or by vaccination, they need to be handled carefully. In the previous waves, the elderly continue to be the most vulnerable one. अभी भी सबसे vulnerable वो ही है. जब उनकी वैक्सीन अभी तक लगते हुए, it's been months. Still, if they have not been vaccinated, it's a concern here. Nearly 80% of the mortality was from these vulnerable age groups. जितने लोगों की डेथ हुई कोविड से, 80% लोग इसी vulnerable age group के थे, 45 plus. And if they're still not vaccinated, it's a point of concern, which means significant numbers of the population are yet to be protected. They are not protected, they are not vaccinated. India has so far administered 47.1 crore doses since the beginning of the vaccination drive in January. बहुत सारी डोजेस लग गई, लेकिन इंडिया का एक टारगेट है. इंडिया का टारगेट है कि हम दिसंबर तक ऑलमोस्ट हमारी 50% पॉपुलेशन को हम वैक्सीनेट कर दें, एटलीस्ट हम अपने अडल्ट को 100% वैक्सीनेट कर दें. लेकिन अगर हमको इस टारगेट को मीट करना है, हमको डेली 90 to 100 लाख डोजेस पर डे लगाना पड़ेगा. और सिर्फ एक दिन ऐसा हुआ है कि इतने हाई डोजेस लगे, ओनली वंस. अभी नंबर ऑफ डोजेस क्या है, 30 to 60 लाख, रियली रियली लो एज कम्पेयर टू आर एस्टिमेट. इतने लगने चाहिए अगर आप अपने पॉपुलेशन का टारगेट मीट करना चाहते हो. States whose districts are most vulnerable ought to be given preference, yes, like Kerala, जिनमें ज्यादा districts हैं, जहां ज्यादा positive cases आ रहे हैं, वहां ज्यादा vaccination दो, उनको priority दो. Every effort should be made to break the link between infection and hospitalization and death. Hospitalized, सबसे पहले infection लगेगा, फिर hospitalization होगा, फिर death होगा. अगर इनकी link आप break कर दो vaccination लगा के, कोई भी चीज जो इसका link break कर सकते हैं, you have to do the best for it. This article is a suggestion to the government. अच्छा चलो, नाउ बताओ व्हाट इज द टोन हियर. सो अर्पिता इज रेडी विद द टोन. अदर्स, व्हाट डू यू थिंक इज द टोन हियर? यस, एब्सोल्युटली कंसर्निंग, कंप्लीटली कंसर्निंग एंड कंप्लीटली सजेस्टिव. कॉशनरी है तो कंसर्निंग हो सकता है, बोथ आर करेक्ट. हरिओम करेक्ट, कॉशनरी हो सकता है. वो वार्निंग दे रहा है, डर जाओ, रुक जाओ, समझ जाओ, सेक थर्ड वेव आ सकती है. एंड ही सजेस्ट क्या कर सकते हो, वैक्सीनेशन लगवाओ, आइसोलेट करो उन लोगों को, आप कम्युनिकेशन ब्रेक करो उधर. तो दैट इज द काइंड ऑफ सजेशन. सो कंसर्निंग एंड सजेस्टिव, कंसर्निंग एंड सजेस्टिव, बोथ द टोन्स आर एब्सोल्युटली गुड फॉर मी. नाउ गाइस, आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद द सेकंड आर्टिकल. इन द सेकंड आर्टिकल आई वुड लाइक यू टू फर्स्ट गिव इट अ रीड. सो आई एम गोइंग टू गिव यू 2 मिनट्स टू रीड दैट आर्टिकल. आई विल शो यू द स्लाइड. आर्टिकल पढ़ो और फिर हम डिस्कस करते हैं कि आपको समझ में क्या आया उस चीज से. ओके, so here you go. But before that, if you're targeting class 23, we have another batch for you. Make sure you enroll at the earliest, because jitna jaldi start karoge utna better hoga aapke liye. This is the number of our counselors. Speak to them if you want to know more about this course. Isme kya hoga, kya include karte hain hum. Good luck. Read this 1 minute and then I'm going to move on to the next page. Everyone, read this. यस देवदास, वी गोइंग टू डू दैट. जल्दी से आर्टिकल पढ़ लो.
Yes, Prince, we have launched a batch. ओके डन। नेक्स्ट पेज देखो एक बार जल्दी से, देन वी'ल डिस्कस दिस। ओके सो आर वी डन? ट्रिकी, इज इट ट्रिकी? आकांक्षा आपने तो एनिमल फार्म पढ़ी है, आप इसको लिंक करो बेटा। मुस्कान, आई विल डू इट बेटा, आई विल डू इट, आई विल डू इट। ओके सो लेट्स अंडरस्टैंड द आर्टिकल क्या, एंड दैट्स एग्जैक्टली व्हाई आई हैव टेकन दिस आर्टिकल हियर, बिकॉज आर्टिकल्स लाइक दीज आर वेरी वेरी लाइकली टू कम इन द एग्जामिनेशन। आपको इसका इंटरप्रिटेशन समझना जरूरी है। बहुत सारी लाइंस के बहुत सारे मीनिंग्स है यहाँ, ठीक है? आई विल एक्सप्लेन ईच लाइन, देखते हैं आपका इंटरप्रिटेशन क्या वो मैच कर रहा है मेरे इंटरप्रिटेशन से। ओके सो China is building a huge apartment, a huge building for pigs, जहां वो पिग्स को रखेंगे, उनकी हेल्थ केयर होगी, एक-एक पिग को ध्यान से रखा जाएगा, हर एक ईच फ्लोर पे फिक्स नंबर ऑफ पिग्स होंगे। जहां अब देखो ये अच्छी बात भी है कि हाँ हम पिग्स का ध्यान रख रहे हैं, हम पिग्स के लिए एक सेपरेट ह्यूज बिल्डिंग बना रहे हैं और उनका ध्यान रख रहे हैं, अगर डिजीज है तो उनको अलग रख रहे हैं, उनको क्योर कर रहे हैं। बट इट्स एक्चुअली अ यूटोपिया एज वेल एज अ डिस्टोपिया। ये डिस्टोपिया भी है, डिस्टोपिया क्यों है? यूटोपिया तो है पिग्स के लिए, यूटोपिया है, बट डिस्टोपिया ही मल्टीपल लेवल्स पे है। जहां ह्यूमंस को इस चीज की नीड है, ह्यूमंस की जगह पिग्स के लिए ऐसा कर रहे हैं, ठीक है? दूसरी चीज डिस्टोपिया इसलिए भी है बिकॉज इट इज अनजस्ट टू अदर एनिमल्स। व्हाई आर पिग्स बीइंग ट्रीटेड लाइक दिस? सो इट इज दिस अ होल आर्टिकल, द मेकिंग ऑफ अ बिल्डिंग इज समवेयर रिलेटेड टू पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स में यूटोपिया डिस्टोपिया, एनिमल्स के लिए यूटोपिया डिस्टोपिया, और ह्यूमंस के लिए यूटोपिया डिस्टोपिया। दिस इज व्हाट द आर्टिकल इज अबाउट। आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन व्हाट इज यूटोपिया एंड व्हाट इज डिस्टोपिया। डिस्टोपिया इज एक ऐसा प्लेस जहां सिर्फ सफरिंग ही सफरिंग है, बाकी एनिमल्स के लिए सिर्फ सफरिंग है, और पिग्स के लिए यूटोपिया है। ऐसा वो इमेजिन भी नहीं कर सकते कि वो एक अपार्टमेंट में रहेंगे, उनको एसी रूम्स मिलेंगे। दैट इज द काइंड ऑफ थिंग दैट इज मेड फॉर देम। ओके चलो अब आगे पढ़ते हैं। In China, the tallest pig farm in the world is Utopian and Dystopian, a model for the Republic and Revolution. It is no easy task to go through the looking glass past animal farm. देखो ये books है, through the looking glass through animal farm. इसीलिए शायद आप confused हो गए होंगे. So it is not an easy task to go through these books and establish the Republic. Yet on a sacred mountain in southern China, a collection of nondescript concrete buildings has stoked and surpass the imaginations of some of the world's greatest writers. जो writers imagine करते थे, animal farm अगर आपने book पढ़ी होगी, animal farm book क्या था कि pigs हैं और बहुत सारे animals हैं, ठीक है? लेकिन एक बहुत अच्छी line लिखी हुई थी उसमें, some animals, all the animals are lucky, some are more lucky than the others. जो ज्यादा lucky होते हैं वो politician बन जाते हैं, वो rule करते हैं बाकी लोगों को, और बाकी उनके सिर्फ subordinate होते हैं। तो किसी ना किसी तरीके से वो एक political book हो जाती है animal farm।
बहुत सा जैसे एनिमल फार्म क्यों बनी थी, एक फार्म को देख के बनी थी, लेकिन उन्होंने वो फार्म की पिक्चर एक रेवोल्यूशन की पिक्चर से बनाई थी, कि कैसे एक ऐसी गवर्नमेंट जो सिर्फ सप्रेस करती है लोगों को। एनिमल फार्म में क्या था, एक ऐसी गवर्नमेंट थी, एक फार्म है जहां एनिमल्स हैं, और एक दिन एक एनिमल बोलता है कि व्हाई आर दीज ह्यूमंस रूलिंग अस, मिल्क हम देते हैं, एग्स हम देते हैं, मीट हम देते हैं, ये जो रूलर्स हैं, जो ह्यूमंस हैं, इनको हटाते हैं, हम रूल करते हैं वो फार्म को, और फिर वो एनिमल्स रूलर्स बन जाते हैं। ये जो एनिमल्स हैं ये पॉलिटिशियंस हैं, या फिर वो लोग हैं जो पॉलिटिशियंस बनना चाहते हैं, और वो एनिमल्स हैं जो रूल करना चाहते हैं स्टेट को, क्योंकि इक्वलिटी होनी चाहिए। और जो ह्यूमंस को उन्होंने हटाया, बाहर भेजा फार्म से, वो एक टायरानिकल गवर्नमेंट थी जिसको उन्होंने ओवरथ्रो कर दिया कि हमको नहीं चाहिए गवर्नमेंट, हम सेल्फ सफिशियंट है, हम खुद रूल करेंगे अपने आप को। दैट वॉज द काइंड ऑफ बुक दैट वॉज रिटन हियर। ये कहीं ना कहीं ऐसी इमेजिनेशन को, ये जो बिल्डिंग है दैट इज बींग मेड इन चाइना, दिस इज इनिशिएटिंग दिस काइंड ऑफ एन इमेजिनेशन। द टॉलेस्ट पिग फार्म इन द वर्ल्ड, 9 स्टोरी, देखो 9 स्टोरी ह्यूमंस की, मैं जिस बिल्डिंग में रहती हूँ वो 9 स्टोरी की नहीं है, दिस इज 9 स्टोरी हाई विथ 120 1270 पिग्स ऑन ईच फ्लोर, बोथ अ बोरसाइन यूटोपिया एंड डिस्टोपिया। अब पिग्स के लिए ये यूटोपिया भी है बट ये डिस्टोपिया भी है, क्योंकि अल्टीमेटली पिग्स का होने क्या वाला है, मैसेकर, दे हैव बीन ईटन एज पोक। ओके, सो ये यूटोपिया भी है कि हाँ मेरी लाइफ अच्छी निकली, बट अल्टीमेटली मेरा डेस्टिनी क्या है, माय डेस्टिनी इज टू बी ईटन बाय ह्यूमंस, एन अपसर्ड फैंटेसी एंड अ मार्वल ऑफ द मॉडर्न स्टेट, द टाइम हैज कम, द वॉलरस सेड। इट्स, देखो ये जो लाइन है दिस इज फ्रॉम अ पोयम। एग्जैक्टली आकांक्षा, नाउ यू रिमेंबर दिस। तो एक ल्यूविस कैरल की एक पोयम है, द टाइम हैज कम, वॉलरस ने ये बात बोली, टू पॉन्डर सच डीप क्वेश्चंस एज वेदर पिग्स हैव विंग्स। ये टाइम आ गया, ये पोएम का इंटरप्रिटेशन कुछ और था, जिसमें लिखा था टाइम हैज कम द वॉलरस सेड वेदर विंग्स हैव पिग्स हैव विंग्स और नॉट, बट यहाँ एक्चुअली ऐसा लग रहा है कि पिग्स को विंग्स आ गए, क्योंकि वो भैया एसी रूम्स में रह रहे हैं, 9 फ्लोर की बिल्डिंग में रह रहे हैं इन चाइना, व्हाइल द अनक्यूलेट कैन नॉट फ्लाई। यस ऑफ कोर्स, ये पिग्स भी फ्लाई नहीं कर सकते हैं, बाकी अनक्यूलेट भी जो हूफ वाले एनिमल्स हैं वो फ्लाई नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ वो लिफ्ट तो ले ही सकते हैं, तो ऐसा लग रहा है शायद पिग्स को विंग्स आ गए हैं, वो लिफ्ट लेके 9 फ्लोर ऊपर भी जा सकते हैं। इंडिविजुअल केयर, 24/7 मेडिकल फैसिलिटी, इंडिया में हंड्रेड्स ऑफ पीपल आर डाइंग बिकॉज ऑफ नो मेडिकल फैसिलिटी, पिग्स आर गेटिंग फैसिलिटी। तो ये यूटोपिया भी है और डिस्टोपिया भी है। हाइजीन डिस्पोजल एंड डिजीज हैव बीन पुट इन प्लेस इन द कॉन्डोमोनियम ऑन याजी। याजी इज द सेक्रेड माउंटेन, जिस माउंटेन में ये कॉन्डोमोनियम बन रहा है, सो माउंटेन का नाम है याजी माउंटेन। दिस पैम्परिंग ऑफ पिग्स, दे आर वेट मेजर्ड सॉर्टेड एंड केप्ट इन सिक्योर बायो बबल्स। उनको बायो बबल में रखा है, उनको इन्फेक्शन नहीं लगना चाहिए, उनको स्वाइन फ्लू नहीं लगना चाहिए, वो बायो बबल में, ह्यूमन के साथ कुछ भी हो सकता है। हैज ऑस्टेंसिबली बीन नेसेसिएटेड बाई डिजीज एंड द थ्रेट ऑफ डाइटरी शॉर्टेज। ऑफकोर्स देखो, बट वाई हैज इट बिन डन, खाने की कमी हो नहीं हो जाए, पोक खाने को मिले उसकी कमी नहीं होनी चाहिए, बिकॉज लास्ट ईयर थाउजेंड्स ऑफ पिग्स डाइड बिकॉज ऑफ स्वाइन फ्लू। सो ये शॉर्टेज नहीं होना चाहिए पिग का, और डिजीज नहीं फैलना चाहिए पिग्स के थ्रू कुछ, इसलिए उन्होंने ये कॉन्डोमिनियम बना दिया। ओवर द लास्ट 2 ईयर्स चाइना लॉस्ट ओवर 200 मिलियन पिग्स टू द अफ्रीकन स्वाइन फीवर एंड अदर वायरसेस। तो खाने की कमी नहीं होनी चाहिए, दे वांट टू हैव एम्पल ऑफ पोक, इसलिए ये कॉन्डोमिनियम बना दिया। एंड द वन पार्टी स्टेट दैट हैज बीन रिलेटिवली अनसक्सेसफुल इन रीमेकिंग हांगकॉन्ग, टिबेट एंड जीजियांग हैज सेट अप अ प्लेटोनिक रिपब्लिक फॉर द एनिमल्स। अब ये देखो, दिस इज व्हाट द डिस्टोपिया इज। चाइना की जो गवर्नमेंट है, इट्स अ वन पार्टी स्टेट, ठीक है, और जब वो स्टेट, जब वो वन पार्टी अभी तक हांगकांग, तिब्बत, जीजियांग के इश्यूज को सॉल्व नहीं कर पाई, वो एनिमल्स के इश्यूज को प्रायोरिटी पे रख रही है सॉल्व करने के लिए, कि हमको खाने का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, उनको एसी में रखो, उनको बायो बबल में रखो। दिस इज द डिस्टोपिया दैट दे आर रेफरिंग टू। ईच क्रीचर इज केयर फॉर इट्स फ्यूचर प्री डिटरमाइंड। उनका केयर किया गया बट उसका फ्यूचर प्री डिटरमाइंड, क्या उसका फ्यूचर, स्लॉटरिंग एंड ईटन एज पोक। But a word of caution, pigs like Politburo members can become self-serving. देखो, obviously ये बहुत अच्छी लाइन है, इट्स अ वर्ड ऑफ कॉशन, ये बताने की जरूरत नहीं है, वो ये बहुत सार्केस्टिकली बोल रहा है कि ये वर्ड ऑफ कॉशन मैं आपको दे रहा हूँ। कॉशन क्या है कि पिग एक एनिमल है, वो सेल्फ सफिशियंट है, अगर वो ओपन में वाइल्ड में भी रह रहा है वो अपना खाना ढूंढ लेगा, इट विल फीड इट सेल्फ, बट अ ह्यूमन मे नॉट एक्चुअली बी सेल्फ सफिशियंट। अ डक मे आस्क अलॉन्ग विद शीप एंड गोट फ्रेंड्स, हमने क्या किया है, हम क्यों बाहर रह रहे हैं, व्हाई आर नॉट वी स्टेइंग देयर, व्हाई एम आई स्लमिंग इट इन फार्म्स ऑन द ग्राउंड व्हाइल द पॉटी पिग्स एंजॉय द क्लाइमेट कंट्रोल सराउंडिंग। वो इसी में रह रहे हैं, हमने क्या किया है, डक बोलेगा, शीप बोलेगा, गोट बोलेगा, व्हाई आर नॉट वी स्टेइंग देयर। द इन एनिमल फार्म व्हाइल ऑल एनिमल्स वर इक्वल, सम वर मोर इक्वल देन अदर्स।
पिग्स आर मोर इक्वल, मतलब कुछ एनिमल्स को प्रायोरिटी दे दी क्योंकि वो स्लॉटर हाउस में जाएंगे, वो पोग बन के आएंगे, इसलिए उनको प्रायोरिटी दे दी है. बाकी एनिमल्स अगर यूजलेस है, दे आर नॉट केयरिंग अबाउट दैट. द लेसन फ्रॉम ऑरविल, ऑरविल क्या है, जॉर्ज ऑरविल, जिन्होंने एनिमल फार्म लिखी जिसकी मैंने आपको स्टोरी बताई. सो द लेसन फ्रॉम ऑरविल विच पीपल्स पार्टी ऑफन फॉरगेट ऑल्सो इज दैट बिफोर देयर वॉज यूटोपिया. देखो ये बात सब भूल जाते हैं, ये जो वन पार्टी को, ये पूरा आर्टिकल ने इस वन पार्टी को डायरेक्ट करते हुए, ये वन पार्टी कर क्या रही है, व्हाट आर दे डूइंग, दे आर इग्नोरिंग पीपल, दे आर इग्नोरिंग देयर ओन पॉलिटिकल हसल एंड टसल, एंड दे आर पेइंग अटेंशन टू बिल्डिंग अ कॉन्डेमोनियम फॉर पिग्स. सो जॉर्ज ऑरवेल की बुक से, जो एनिमल फार्म बुक थी, कि कैसे एनिमल्स से ओवरथ्रो कर दिया था पावर को और कैसे एनिमल्स से रूल करना स्टार्ट किया था, देयर इज वन थिंग दैट इज अ लर्निंग दैट कैन बी टेकन फ्रॉम दैट बुक एंड पीपल आर इग्नोरिंग दैट लर्निंग. दिस वन पार्टी स्टेट इन चाइना इज इग्नोरिंग दैट लर्निंग. व्हाट इज द लर्निंग, द लर्निंग इज दैट बिफोर देर वॉज यूटोपिया देर वॉज डिसेंट एंड रेवोल्यूशन. अगर आप एक परफेक्ट स्टेट चाहते हो तो उसमें पहले डिसेंट होगा, लोग अपोज करेंगे गवर्नमेंट को, फिर रेवोल्यूशन होगा, बाहर भेजो इस गवर्नमेंट को, फिर लोग आएंगे, फिर लोगों की सुनेंगे सब. रेवोल्यूशन कैन ऑलवेज कम अराउंड अगेन. तो पहले जो रेवोल्यूशन हुआ था, जो हमने एनिमल फार्म में पढ़ा या रशियन रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ा, वो रेवोल्यूशन वापस हो सकता है. हो सकता है चाइना को दबाने के लिए, वन पार्टी को दबाने के लिए पीपल स्टार्ट विद द रेवोल्यूशन, बिकॉज यूटोपिया तभी आएगा जब पहले लोग डिसेंट करेंगे, फिर रेवोल्यूशन करेंगे, और तभी एक परफेक्ट स्टेट आ सकता है. आई होप यू गेट दिस आर्टिकल एवरीवन. नाउ व्हाट इज द टोन हियर, इट्स अ ब्यूटिफुल पीस ऑफ राइटिंग, वेरी इंटरेस्टिंग. बहुत सारी लाइंस में बहुत सारे इंटरप्रिटेशन है, बताओ व्हाट इज द टोन हियर. इट इज सार्कास्टिक मल्टीपल टाइम्स, यस. व्हाट एल्स इज द टोन, एनीवन एल्स, टोन इट इज सार्कास्टिक, इट इज, ओ यस साक्षी, इट इज क्रिटिकली अप्रिशिएबल, यस यू कैन से दैट, इट इज क्रिटिकली अप्रिशिएबल. संतोष द क्लास स्टार्ट्स एट 10, क्रिटिकल यस, सार्कास्टिक यस, पन वैष्णवी, इट इज एब्सोल्यूटली पन, करेक्ट, इट इज वार्निंग एज वेल, करेक्ट. लास्ट लाइन वार्निंग है कि भाई अभी भी सुधर जाओ, स्टिल इज टाइम, कॉशियस, यस. ऑल राइट, सो आई होप यू गाइस गेट द जिस्ट ऑफ द पैसेज. यू हैव टू राइट डाउन द समरी इन वन लाइन, रिमेंबर. सो फॉर ऑल दोज हु आर वॉचिंग, दो चीजें करना आज, एक अंडर माई वीडियोज कमेंट सेक्शन राइट डाउन द समरी ऑफ ईच आर्टिकल इन वन लाइन, ओके, एंड देन ट्राई टू राइट सम गुड थिंग्स अबाउट मी, ग्रेड अप, दिस वीडियो, दिस क्लास. अच्छा अच्छा लिखा करो, आई नीड टू रीड दिस, आई नीड री अश्योरेंस दैट इफ आई एम वर्किंग इनफ. मैं पावर कट में भी अगर टॉर्च की रोशनी में क्लास ले रही हूँ तो आई डिजर्व दैट, ठीक है. लेट्स लुक एट द कैरिकेचर ऑफ द डे, वेरी इंटरेस्टिंग. देखो किसको समझ में आता है, टेल मी इफ यू अंडरस्टैंड दिस कैरिकेचर, इवन द कैरिकेचर इज वेरी इंटरेस्टिंग. अच्छा शेयर भी कर दिया करो ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ में, ओके. फॉर ऑल दोज हु आर प्रिपेयरिंग फॉर क्लैट, इफ यू इन ग्रुप्स, इन टेलीग्राम ग्रुप्स दैट हैव स्टूडेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग फॉर क्लैट, प्लीज शेयर दिस वीडियो, दैट्स गोइंग टू हेल्प मी अलॉट. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड विद दिस, पन का मतलब होता है पल्लवी. पन इज जब आप सार्केस्टिकली मजाक उड़ाते हो किसी का, बट आप उसमें कोई ना कोई फॉल्ट निकालना चाहते हो. ये जो बिल्डिंग है एयर कंडीशन रूम से, ये पन है कंप्लीटली, वो मजाक उड़ा रहा है. मजाक उड़ाना बाई so that you can point out a flaw in someone is fun. Okay? What do you understand with this? Central vista, yes. ये central vista बना दिया है, लेकिन क्या अब जिस तरह से, और ओलंपिक्स में जैसे हम मेडल्स विन कर रही है ओनली विमेन अभी तक, वैसे ही विल दिस न्यू सेंट्रल विस्टा पार्लियामेंट बिल्डिंग बी एबल टू अकोमोडेट मोर विमेन Parliament seats, yes, exactly, Dinesh, correct. Dinesh, good to see you after so long. So yes, Parliament seats for women, correct. So the reservation hona chahiye women ke liye, fixed number of seats hai, lekin koi dhyan nahi deta us pe. All right. So increase number of women in Parliament, yes. Women reservation, yes, absolutely. Shortage of women in it. People aren't coming. Women aren't actually participating more. So jaise हमने ओलंपिक्स में उनकी विक्ट्री देखी, वी होप टू सी देयर विक्ट्री इन पार्लियामेंट एंड पॉलिटिक्स एज वेल. ऑल राइट, ओके, सो नाउ आई एम गोइंग टू सी यू टुमारो, बिकॉज दिस क्लास इज डन.
Please make sure you write the summary, everyone. Till then, work very hard, keep reading, and have a great day. God bless all of you.